इज अबाउट माई जर्नी इन टू वॉट शुड आई से वेब पोर्टल और माई डिजिटल जर्नी आई शुड कॉल इट. सी द लॉकडाउन स्टार्टेड इन दिल्ली फॉर ऑल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ऑन 19th of March 2020. दिस 19th of March 2020 वॉज द डे वेन ऑल इंस्टीट्यूशंस वर लॉकडाउन. बिफोर दैट द सिचुएशन इन यूरोप पर्टिकुलरली इन इटली एंड देन इन चाइना एंड सम अदर कंट्रीज ऑफ Europe and the USA was actually critical, and we were having cases of COVID-19 every day increasing by many fold. So I could foresee, I could assess the situation that very soon we are going to have this, and it is going to prolong for a certain period, not for just 10 days or 11 days. So what we could do in that period, in that corona era, I was also not very well digitally educated myself at that time, March, last second third week of March 2020. So I decided to have online sessions with my friends. The basic purpose of these sessions was to have digital literacy, first of all, and how to use online platforms for education purposes. And barely at that time I was aware of Facebook live sessions. I had done one or two, and then Zoom, because I had already done a course from British Council online, which was offered free of cost to our department on Zoom. And then I was using other media like WhatsApp and Facebook and some other platforms as well. So I thought, why not have it as a trial with my friends. So I invited a few of my friends from teaching fraternity, obviously, but some of them were non-teaching fraternity as well, like my friend Gaurav. He is not into teaching, but he is a poet, so he was also invited. So in the last week of March 2020, we started having some sessions on Zoom. The basic purpose in my mind was that I wanted to have some hands-on training into online sessions and all that. But I did not tell my friends. I just told them that let's have some chat, some get together on this platform, because we are locked down in our houses. So let's share. So this is how the journey began. I wanted to make sure that every participant, every one of my friends was aware of the platform we were using and what were the buttons, the keys, the functionary keys were meant for. So I made sure that everybody was using those keys, like silent key, like mic on, mic off, your video on, video off, like sending and receiving the messages on Zoom. Particularly Zoom was the thing those days. So we started like this, and then obviously मैं अकेला ही चला था, जानिब मंजिल, मगर लोग आते गए और कारवां बनता गया. तो कारवां बनने लगा, एंड ग्रेजुअली मेनी ऑफ माय फ्रेंड्स, माय मेंटर टीचर्स फ्रॉम डिफरेंट स्कूल्स ऑफ दिल्ली, फ्रॉम वन ऑफ आवर फ्रेंड्स संदेशा, डॉक्टर संदेशा फ्रॉम JNU, some friends from public schools as well, out of India even, some of my friends joined from Toronto and from Dubai, and from one from was Italy, and then from Bihar, from Bangalore, Apurva, and there are so many other friends who started joining in, and then we started having discussion. First 4 or 5 discussions were very general, very common, like listening skills, classroom management, discipline, and how to handle large classes, group activities, all these things. Then I started giving leads to other friends. I said, okay, now you will start tomorrow's session and all that. So phir Sonia Makhija or Mamta Saluja or Virender Richa and our friend Sandesha, Dr. Sandesha from JNU, and some other friends, they started taking the leads.
And then one of them was the opener. The opening discussion, the opening remarks were done by the opener, and then we started participating. So that way हम लोगों ने इस तरह से ये प्लेटफॉर्म यूज़ करना शुरू किए, जिसमें Zoom मेन था, क्योंकि WhatsApp उस टाइम तक सिर्फ 8 ही लोगों को अकोमोडेट कर रहा था. Cisco वगैरह बाद में आया, Google Meet थोड़ा बाद में हम लोगों ने यूज़ करना शुरू किया. तो द बेसिक purpose इन माई माइंड was कि हम इस, क्योंकि लग रहा है कि ऑनलाइन टीचिंग, जैसे और कंट्रीज़ का मैं सिचुएशन असेस कर रहा था कि वहाँ ऑनलाइन सिचुएशन टीचिंग लर्निंग शुरू हो गई है, या ब्रिटिश काउंसिल से मैं ऑलरेडी कनेक्टेड था, तो लग रहा था कि ये होने वाला है, आगे कुछ महीनों तक चलेगा, तो इसकी हैंड्स ऑन ट्रेनिंग रिक्वायर्ड थी. बेसिक पर्पज़ ये था, उसमें कुछ फ़न भी था, उसमें कुछ टीचिंग भी हो रही थी, कुछ लर्निंग भी हो रही थी. मेरी अपनी लर्निंग ये थी कि मैं इन चीज़ों को यूज़ करना सीख गया. एंड बाय द टाइम इट वाज 12th और 13th ऑफ अप्रैल हम लोगों ने सेशन को बंद कर दिया, बिकॉज द पर्पज़ वॉज सॉल्व, हमारा ऑब्जेक्टिव वॉज फुलफिल्ड, और हम सब लोग डिजिटाइज हो चुके थे जितना हमें चाहिए था. ऑब्वियसली आज भी हम सीख रहे हैं कुछ ना कुछ नया. सबसे बड़ा लर्नर मैं खुद था, तो उनकी जो खास तौर से जो 12th के स्टूडेंट जो अपियर होने जा रहे थे, उनकी लर्निंग स्टॉप हो गई थी. जो और स्टूडेंट्स थे, तो डिमांड आई कि कुछ वीडियोस चाहिए, क्योंकि जो सेशंस होते थे उनकी एक लिमिटेशन थी. सेशन आपने क्या, ख़त्म हो गया. रिकॉर्डिंग उतनी सक्सेसफुल नहीं होती सेशन की, क्योंकि काफ़ी लेंदी होता है, 1-2 घंटे का सेशन होता है. तो क्रिस्प शॉर्ट टू द पॉइंट वीडियोस, जैसा ये मैं आपको दे रहा हूँ अभी, ऐसे चाहिए थे, और पॉइंट वाइज, सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज. तो फिर हम लोगों ने स्टार्ट किया कि चलो ऐसा करते हैं, कुछ टॉपिक्स पर वीडियो बनाना शुरू करते हैं. कुछ फ्रेंड्स ने इनिशिएट किया, मैंने भी 1-2 वीडियोस बनाए. यूट्यूब पे बिल्कुल बनाना नहीं आता था, हम इस तरह से वीडियो बना रहे थे जिसमें सिर्फ हमारा इतना आ रहा था, और ऐसे नहीं था वो प्लेटफॉर्म, 16:9 जिसको बोलते हैं, 16:9 साइज़ नहीं. पहला वीडियो तो ऐसे ही बनाया, ऐसे ही अपलोड कर दिया, आप देखिए यूट्यूब पर मौजूद है मेरा सबसे पहला वीडियो 16th of April. उससे पहले कुछ वीडियोस मैंने बनाए थे घर में बच्चों के साथ, कुछ स्टूडेंट्स के साथ में, वो भी एज इट इज़ सिंपल नॉन प्रोफेशनल सॉर्ट ऑफ वीडियोस थे. अब उसके बाद में कुछ फ्रेंड से बात की, देबोजीत ने मुझे काफ़ी हेल्प किया कि किस प्लेटफॉर्म के थ्रू हम बनाएं, कैसे बनाएं वीडियोस को जो थोड़ा प्रोफेशनल भी लगे, थोड़ा काम आए लोगों के. बेसिकली पर्पज़ ये था कि काम आए लोगों के किसी तरह से. तो वीडियोस बनाने शुरू किए, देवजीत ने काफ़ी हेल्प किया. फिल्मोरा ऐप सबसे पहले मैंने यूज़ करना शुरू किया, फिर कुछ और ऐप्स भी ट्राई किए. तो उस ऐप पर जाकर के पता लगा कि हाँ, यहाँ पर आप कैप्शन, जैसे अभी आपको कैप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मैं आपको, एजुकेशन है वो रुकनी नहीं चाहिए, लर्निंग शुड नॉट स्टॉप, ना तो मेरी खुद की और ना मेरे साथ के लोगों की. अब इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, 100 टीचर्स हैं साथ में, फिर पूरा डिपार्टमेंट है, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के टीचर्स हैं जो हज़ारों में हैं, और 16 लाख के आसपास स्टूडेंट्स हैं. फिर पब्लिक स्कूल भी तो हमारे ही स्कूल हैं, वो भी तो इंडिया के ही बच्चे हैं, और इंडिया के नहीं तो वर्ल्ड के कहीं ना कहीं वो इंसानियत है, वो इंसानों के बच्चे हैं, वो हम जैसे ह्यूमन बीइंग्स हैं. तो उन सबकी वेलफेयर हमारा कहीं ना कहीं, क्योंकि अगर हमारा पड़ोसी दुखी होगा तो हम सुखी नहीं रह सकते. मैं ये मानता हूँ, पड़ोसी से मतलब मेरा इमीडिएट पड़ोसी भी हो सकता है, मेरा इमीडिएट जो है वो कंट्री भी हो सकता है, और वर्ल्ड में कहीं कोई भी हो सकता है, वो सब मेरे पड़ोसी हैं. तो अगर उनमें कहीं ना कहीं अनरेस्ट होगा, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी, तो वो प्रॉब्लम रिफ्लेक्ट हमारे ऊपर आज नहीं होगी तो 10 साल बाद, 20 साल बाद कभी ना कभी ज़रूर होगी. दैट्स वाई वसुदेव कुटुंबकम में हम बिलीव करते हैं, और हम यूनिवर्सलाइजेशन की बात करते हैं, ह्यूमैनिटी की बात करते हैं. तो सोचा कुछ ऐसा किया जाए कि दैट एवरीबडी शुड बी बेनिफिटेड. तो पब्लिक स्कूल के टीचर्स भी हमारे साथ जुड़ गए, प्राइवेट स्कूल्स जो कोचिंग वगैरह से रिलेटेड थे, जो बिल्कुल घर पे बैठ चुके थे, वो लोग भी शुरू हो गए, और स्टूडेंट्स को कुछ ना कुछ मिलना शुरू हो गया. और आज बड़े स्टूडेंट्स वेट करते हैं, मुझे बार बार टॉपिक्स भेजते हैं कि इस टॉपिक पर बनाइए, बिकॉज मेरा, मैं तो हमेशा से स्टूडेंट रहा हूँ इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर का, वही मेरा एरिया है, उसी में मैं सीखता रहता हूँ. इस टॉपिक पे रिसर्च करेंगे आप, 2-4 बुक्स मेरे पास भी हैं, ये बुक्स रखी हैं आपके सामने, कुछ यहाँ भी रखी हैं, ग्रामर की कुछ बुक्स हैं मेरे पास, कुछ मैंने भी 2-4 किताबें मार्केट में लिखी हैं, उनको पढ़ा, टॉपिक को देखा, फिर अपना सीखा, फिर ये वीडियो कैसे बनेगा, इस वीडियो को किस तरीके से बनाना है, फिर इसकी एडिटिंग कैसे होगी. तो इतना कुछ खुद सीखने के लिए है पहले, ये मैं उम्मीद करूँ कि आप दूसरा कोई कुछ सीखेगा उससे. तो बस ऐसी जर्नी शुरू हुई, और आज तक द जर्नी कंटिन्यूज, यही डिजिटल जर्नी है. आपको कुछ और इसमें पूछना हो तो मैं, जैसे मैंने माइक वगैरह सब बता दिया है. हाँ, ये ज़रूर है कि हमें एज ए लर्नर वी शुड नॉट स्टॉप फर्स्ट. अगर मैं किसी स्कूल का प्रिंसिपल हूँ तो आई शुड बी द चीफ लर्नर ऑफ दैट इंस्टीट्यूशन. अगर जिस दिन मैंने ये कह दिया कि बच्चों, स्टूडेंट्स, टीचर्स, मुझे तो नहीं आता, आप देखो, ओह कम ऑन, ऐसा कैसे हो सकता है. स्कूल इज़ ए प्लेस ऑफ लर्निंग फॉर एवरी वन. हमारे एक कलीग हैं धामा जी, उनके स्कूल में तो उन्होंने जितने सफाई कर्मचारी थे, जितने और नॉन टीचिंग में जो लोग थे, उन सबको उन्होंने पढ़ाना शुरू किया, और सब 10th और 12th पास कराए उन्होंने अपने स्कूल से. हैट्स ऑफ टू हिम.
तो इस तरीके के एक जमीला है हमारे फ्रेंड एल्कॉन पब्लिक स्कूल से, उन्होंने कई सेशंस की लीड ली, तो ऐसे करके लोग जुड़ते गए और साथ साथ आज भी मेरे ख्याल से एज एन एवरेज आई गेट 2 वीडियोस एवरी डे ऑन यूट्यूब थ्रू व्हाट्सएप और फेसबुक कि इनको देख लीजिए, फीडबैक दे दीजिए कैसा है, बिकॉज जो हमारी टीम थी वो ग्रो कर रही है और वो लोग खुद भी उन लोगों ने वीडियोस बनाना सीख लिया है, पोस्ट करना सीख लिया है और इंग्लिश पे और डिफरेंट टॉपिक्स पे। इवन ज्योग्राफी की टीचर्स मुझे भेजती हैं, मनीषा हैं, और साइकोलॉजी की सोनी जैन है, वो मुझे भेजती रहती, कई संस्कृत का भी मुझे मिला एक, अब मैं संस्कृत तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आते, आई एम सॉरी, बहुत मुश्किल था मेरे लिए उसको देखना, हाँ ये सेटअप गेटअप वगैरह देख लिया थोड़ा सा, तो इस तरीके की चीज़ें मिल रही हैं, तो सीखने को बहुत कुछ मिल रहा है और लोग, मुझे बड़ी खुशी है दैट द एंटायर फ्रेटर्निटी इज लर्निंग, टीचर्स वर नॉट ट्रेंड फॉर दिस पर्पज, हम सब, मैं भी टीचर हूँ, लर्नर हूँ, हम सब लोग ट्रेंड थे पढ़ाने के लिए या पढ़ने के लिए, लेकिन हम सब लोग इस टेक्नोलॉजी को थोड़ी ना यूज करने के लिए ट्रेंड थे, और अचानक हमारे ऊपर पड़ा करके, दिस वॉज एन अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन जो कभी हिस्ट्री में कभी किसी ने फेस नहीं की, और अब तो लग रहा है कि पता नहीं कितने महीने और चलने वाला है, पूरा सेशन ऐसे ही चलेगा क्या, तो जो लोग अभी तक नहीं इस पर आए हैं मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज कम टू डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, सीखिए, सीखने में कोई बुराई नहीं है, सीखने की कोई उम्र नहीं है, कम ऑन, मुझ जैसा बूढ़ा आदमी अगर सीख सकता है तो आप भी सीख सकते हैं, आप तो यंग हैं, मुझसे ज़्यादा यंग हैं, टीचर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, सब लोग प्लीज़ सीखिए, जहाँ तक मेरी हेल्प की रिक्वायरमेंट है मैं अपना ईमेल भी आपको दे दूंगा इसमें, और मुझे जो पर्सनली जानते हैं मेल वो मुझे फ़ोन भी कर सकते हैं, ईमेल के थ्रू आप कभी भी जुड़ सकते हैं फ्रॉम एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, तो ईमेल के थ्रू, और सब फ्रेंड्स को मैं इन्वाइट करता हूँ कि आप सीखिए, सीखने में जो मज़ा है वो किसी चीज़ में नहीं, किसी को कुछ सिखाने से पहले भी तो सीखना ही पड़ता है, और सबसे बड़ी बात है साइकोलॉजी ये कहती है कि अगर हमें कुछ सीखना है तो उसे अगर हम किसी दूसरे को सिखा दें तो हम बहुत अच्छे से सीख जाएंगे, तो ये वाइस वर्सा है, किसी को सिखाने के लिए खुद सीखना है और खुद अच्छा सीख जाए इसलिए खुद ही को खुद सिखाना है, तो दिस इज हाउ इट इज़ सच ए ब्यूटीफुल थिंग, और किसी को सिखाने से ये ऐसी चीज़ है, इल्म एक ऐसी चीज़ है जो बांटने से कम नहीं होता, एजुकेशन एक ऐसी चीज़ है, लर्निंग ऐसी चीज़ है, जितना बांटेंगे उतना बढ़ेगी, तो यही मेरी छोटी सी जर्नी थी, आज ही मुझे फ़ोन किया था क्रिएट नेट से, फ़ोन आया था कि शेयर इट में थोड़ा सा बोल दीजिए, मैं कहा जो मेरे को आता है जितना मैंने प्रैक्टिकली किया है वही मैं बोलूँगा, एंड आई एम फॉर्चुनेट इनफ कि दिस इज़ माय सेकंड शेयर इट सेशन, इससे पहले 2017 में मार्च या अप्रैल में मेरा सेशन हुआ था जब मैं एक स्कूल में था जो चैलेंजिंग था, वहाँ पर कुछ चैलेंजेस को अपनी टीम के साथ हम लोगों ने किस तरह से वो किया था वो भी आप लोग देख सकते हैं, यूट्यूब पर मौजूद है, उसका लिंक भी मैं दे रहा हूँ आपको साथ में, यहाँ वो देखिए, उसमें भी बहुत कुछ मेरे लिए सीखने और उससे तो बहुत आगे बढ़ चुके हैं अब तक, तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग, और आपके कोई क्वेरीज हैं, कोई क्वेश्चंस हैं, यू कैन पुट टू मी, थैंक यू वेरी मच, हैव अ नाइस टाइम, बाय।